जी अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम मेरी तरफ से। अच्छा, आज मैं आ रहा था अभी ऑफिस से वापस, ऑफिस गया हुआ था किसी काम से, तो वापस आया तो मुझे नज़र आ गया छल्ली वाला मुझे नज़र आया। तो मैंने क्या किया कि उससे अपने बच्चों के लिए छल्ली ले ली, अपने ज़ाती बच्चों के लिए। जब मैंने ज़ाती बच्चों के लिए छल्ली ली तो मैंने फिर तोते के बच्चों के लिए भी और तोतों के लिए भी ले ली, क्योंकि वो भी बच्चों की तरह ही होते हैं। तो परिंदा जो है वो छल्ली मकई वो बहुत शौक़ से खाता है। तो उसका तरीक़ाकार ये है कि आप इसके टुकड़े ले लें, और छल्ली वाला इस पर मसाला लगा के देता है, लेकिन आपने उससे मसाले वाली नहीं लेनी, बग़ैर मसाले वाली लेनी है ऐसे, और छोटे दानों वाली लेनी है जो नरम हो, इस तरह आपने उसको टुकड़ों में कर लेना है छुरी से, और ये कर लेना है, ये आपने टुकड़ों में कर लिया। करने के बाद आप उसको ये इसमें डाल देंगे। इसमें ज़्यादा इस वजह से डाल दें, बल्कि इसमें दो में डालेंगे। ये डालेंगे, ये रखेंगे हम इनमें। ये सारे ब्रीडर पेयर हैं। अभी मैं इनको ब्रीड के लिए तैयार कर रहा हूँ, इनको खुराक दे रहा हूँ। नेचुरल जो खुराक होती है वो देनी चाहिए। अब ये शौक़ से खाएंगे, तो इसको हम क्या करेंगे, इनके आगे से मैंने बाजरा वगैरह निकाल लिया है, तो ये अब छल्ली खाएंगे। दूसरा हमने क्या किया, इसमें मेरा एक ब्रीडर पेयर है जिसमें अंडे बच्चे दिए हुए, तो वो उसका बाजरा नहीं निकाला, वो बच्चों के लिए है। और तीसरे में ये जी 4 पीस हैं इसमें। मेरे पास तकरीबन बस पट्ठे ख़त्म हो गए हैं, सेल हो गए हैं, तो ये। और फिर हम मेरे यहाँ पे ये अकबर भाई से मैंने लाया था कासिम मार्केट से पट्ठे, और आदिल से लाया था ये ब्राउन वाला, तो इनके आगे डाल दिया। और फिर ये दूसरी छल्ली है, ये दूसरी छल्ली को मैं डालूँगा। ये मेरा ब्रीडर पेयर है, और ये वाइल्ड है, ये खाएगा, ये खाएगा, ठीक है। और ये बड़े वाला पीस मैंने क्या किया है कि ये राख है, ये राह है, और एक ग्रीन नेट पे इनके साथ मैंने रखा हुआ है, वो है, ये 3 है। तो इन तीनों को मैं जो है वो यहाँ पे बीट करेंगे थोड़ी आगे, ये अब ये खाएंगे। तो ये छल्ली हो गई है। ये आज मैंने इनको शाम का जो है ये दे दिया, छल्ली इनके लिए मैं शौक़ से लाया। तो अब आप ये देखें, ये खा रहे हैं, और ये अभी देख रहे हैं, ये जैसे मैं यहाँ से हटूँगा तो ये खाना शुरू कर देंगे। ये भी है और ये भी है। बाकी रह गए ये वाले बच्चे, तो इनको भी छल्ली हमें नहीं देनी क्योंकि थोड़ी सख्त होती है। तो ये हैंड फीड पे हैं, तो बस ये इनको फीड पहले दी जा चुकी है। अब थोड़ी देर तक इनको फीड हम देंगे। तो ये अब तक की वीडियो है जी, जिसको पसंद आए तो बताइएगा, जिसको ना पसंद आए, कोई कमी पेशी है तो रहनुमाई ज़रूर कीजिएगा, ताकि आगे मैं भी तस्दीक कर लूँ अपनी। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।